मैं भी आ रही हूँ इसमें। हाँ हाँ, पूरे फ्रेंड आ रहे अंजलि पहुंच चुकी है रेस कोर्स में। ठंड बहुत है, नाच के थोड़ी गर्मी ज़्यादा है। कॉफ़ी पियेंगे अभी। ब्यूटीफुल है वैसे बना हुआ ना। बारिश है कि क्या दुश्मन है ये, जैसे अम्ब्रेला बंद करते आ जाती है। यस गाइस, पहुंच गए हैं अब फाइनली। बारिश हो रही है, मौसम ख़राब है, लेकिन आप देख रहे हो कि कितना रश है यहाँ पे, है ना। वी हैव जस्ट एंटर्ड हॉर्स रेस कोर्स में पहुंच गए हैं। अब जाएंगे ग्राउंड में। वाह, लुक एट दैट मेला, है ना। इंडिया वाली वाइब्स आ रही है कि मेले में ठंड बहुत है, बट लोगों का स्पिरिट देखो, एंजॉय में फुल मस्ती। गाइस, मैं और ऐशी लगी हुई है एक्सिस स्ट्राइक की क्यू में। क्यू बहुत लंबी है, बट हम दोनों बहुत एक्साइटेड हैं इस राइड को लेने के लिए। ये राइड मैं आपको दिखाती हूँ कैसी होती है। मेन इसके होते हैं स्पिन, स्विंग एंड बेली स्क्रीम। वाह, बहुत एक्साइटेड वाली राइड है। मैं काफ़ी टाइम बाद खा रही हूँ। चलो मैं आपको दिखाती हूँ कैसी है राइड। लुक एट दैट, ठंड, रात और थोड़ा और ज़्यादा एक्साइटमेंट के लिए उन्होंने स्मोक भी छोड़ा था। गाने फुल वॉल्यूम पे नॉन स्टॉप, और इन्होंने ये वाला गाना भी चलाया था, मुंडियाँ तो बच के रही। Okay, are you ready? Let's rock your body, move it. Please move forward in the queue. Been an amazing one, hasn't it, this evening? Guys, And once again, I look try at to that say rain, huh? to all the बारिश team हो of रही the है, City इतनी of बारिश हो रही है, Wolverhampton but लोग Council. कितने हैं, लोग They work relentlessly throughout the year to put on पूरा events ground like भरा this. हुआ है। And bearing in mind that we've been working Continuously around लोग for आ the रहे past हैं, few कुछ आप days and set all this up देख रहे हो। at रेस the race कोर्स course. है, So on the count of three, everybody, ladies and gents, boys and girls, can we please show our appreciation first of all to the City of Wolverhampton by giving them a nice big cheer? क्या रे 2 मिनट, but I don't know how much time it will Let's try that again. Can we show our appreciation to the City of Wolverhampton Council by giving them a nice... I think they are. Right, so what I need you all to do, really loud, is count down from 10. And then when we get down to 0, I want you all to shout, let's go, all right? And that's when we press the start button on the firework display and we light up the skies here at Wolverhampton Racecourse, the best firework display right across the Midlands. So, are we all ready? Let's have lights out and let's go for a countdown in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's go!
रात को रेस कोर्स में, तो भी बॉनफायर नाइट में फायर क्रैकर्स शो के लिए बहुत मजा आया। हमें बहुत मज़ा आया, एंजॉय किया। पता नहीं चला कितनी बारिश हो रही है, बस एंजॉय किया, राइड्स एंजॉय करी है। थैंक्स टू एशली हमने राइड एंजॉय करी है, बहुत मज़ा आया, बचपन याद आया। इट वाज ऑल फन नाइट, ऐसी नाइट भी ज़रूरी है, फाइन। थोड़ी ठंड के साथ, थोड़ी बारिश के साथ। हमने पहले आते ही पहले कॉफ़ी ली। हाथ भी कांपते हैं। मेरे हाथ काँप रहे, सॉरी। होपफुली वीडियो नहीं काँपेगी, बट आज का दिन अच्छा रहा। होपफुली आपने ये व्लॉग एंजॉय करोगे। अमेजिंग था। नेक्स्ट टाइम आप भी आ सकते हैं वुल्वरहैम्पटन बॉनफायर नाइट एंजॉय करने के लिए, कि काफ़ी लवली, कितनी दुनिया आई थी, बच्चे लेके बूढ़े बुजुर्ग, एवरीवन वाज देयर ना, एल्डर वाज देयर। काफ़ी अच्छा रहा ओवरऑल एक्सपीरियंस। और अब हम जा रहे हैं खाना खाने के लिए, डिनर के लिए। भूख लगी है, ठंड भी बहुत ज़्यादा लग रही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।